बच्चों में होने वाली खांसी को दूर करने के घरेलू उपाय। खांसी दूर करने का सबसे रामबाण इलाज है शहद। रात में जब बच्चा सोने जाए तो सोने से पहले 1 चम्मच शहद पिला दें। शहद में मौजूद एंटीबैक्टीरियल तत्व खांसी दूर करने का काम करते हैं। शहद मीठा होता है। इसका यही मीठा स्वाद लार बनाता है, जिससे बलगम पतला होता है और आसानी से शरीर से बाहर निकल जाता है। 1 वर्ष तक के बच्चे को शहद ना दें। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना मत भूलना।